नमस्कार दोस्तों, आप सभी को आपका अपना YouTube चैनल एडवांस आयुर्वेदा में स्वागत है। मैं हूँ पलाश रॉय, रुद्रपुर सिटी उत्तराखंड से बोल रहा हूँ। दोस्तों, इस समय ठंड बहुत पड़ रहा है। लोग इस समय सर्दी जुकाम खांसी गले में दर्द से काफी परेशान है। तो मैं सोच रहा हूँ ये कफ सिरप के बारे में रिव्यू दिया जाए। आज मैं खांसी होने का कारण और उसका प्राइमरी उपचार के लिए एस्टोनिया वन का एक शानदार असरदार आयुर्वेदिक कफ सिरप लाया हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। खांसी होने की मुख्य कारण ये हो सकती है जैसे वायरल इन्फेक्शन, नाक या गले में एलर्जी, सर्दी जुकाम या फ्लू, अस्थमा के कारण, प्रदूषण के कारण, स्मोकिंग, डस्ट के कारण भी खांसी हो सकता है। तो चलिए इसका प्राइमरी उपचार के लिए एस्टोनिया वन का एक बेहतरीन शानदार असरदार हर्बल कफ सिरप का रिव्यू देने जा रहा हूँ, जिसका नाम है वन टच कफ रेमेडी। तो सबसे पहले कफ सिरप का इंग्रेडिएंट्स के बारे में जानते हैं। कानकेरी 500 मिलीग्राम, मधु यष्टि 200 मिलीग्राम, बसा का पत्रा 500 मिलीग्राम, अपामार 500 मिलीग्राम, तुलसी 200 मिलीग्राम, अमलतास 300 मिलीग्राम, शामलता 100 मिलीग्राम, पुष्कर मूल 100 मिलीग्राम, काइफल 500 मिलीग्राम, मेंथल 0.5 मिलीग्राम, हनी 600 मिलीग्राम। दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा कफ सिरप है। बच्चे बड़े बूढ़े सभी के लिए सेफ है। बच्चे को 5 मिलीग्राम दिन में 2 बार दे सकते हैं और बड़े को 10 मिलीग्राम दिन में 2 साल दे सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। बहुत अच्छा कफ सिरप है। आप कोई भी दोस्तों अगर इस समय सर्दी जुकाम खांसी गले में दर्द से परेशान है तो एस्टोनिया वन का वन टच कफ सिरप आप इस्तेमाल करके देख सकते हैं। इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। तो आज दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय एस्टोनिया वन।